हेलो गाइस, फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल आखिर में। और मैं आपको दिखाने वाला हूँ ओबैन का एक छोटा सा फ्लॉ। वो आपको थोड़ा सा अनॉय भी कर सकता है। डील ब्रेकर बिल्कुल नहीं है, आप उसको अदरवाइज मत ले लेना, लेकिन मेरा फ़र्ज़ है आपको बताना, तो मैं उसको बता रहा हूँ। मैंने इसका सीट ओपन कर रखा है, और सीट ओपन करने के बाद देखिए आप यहाँ पर जो इसका ये एंड देख रहे हैं, जो कि जाके फिक्स होता है यहाँ पर इस गैप में। तो जो इन लोगों ने इसको बनाया इस टाइप से, इसका मैकेनिज्म इस टाइप से, मैं अभी इसको वापस लगा देता हूँ। सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस। तो देखिए अभी सीट लग चुका है। अब आप इसमें देख सकते हैं, इसमें एक मूवमेंट है, राइट। आई होप आप लोग देख पा रहे होंगे, लेफ्ट राइट लेफ्ट। और जब मैं इसके ऊपर बैठ रहा हूँ यहाँ पर सीट पर, तो ये एक स्क्वीकिंग साउंड दे रहा है। जो एक क्रीकिंग साउंड होता है वो दे रहा है, जो चरमराहट का हमारे पुराने हॉरर फिल्म में मूवीज में आपने देखा होगा, तो ये वो वाला साउंड दे रहा है यहाँ पर। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा सा हल्का सा अनॉय कर रही है। माइट भी वो यहाँ पर इसके जो फाइबर या जो भी ये पार्ट है, इसका पोर्शन इसके थ्रू आ रहा हो, बट इनिशियली ये नहीं आ रहा है। 7,000 चलाने के बाद मुझे ये थोड़ा सा आ रहा है। जब भी हम इस पर बैठ रहे हैं, अभी साउंड नहीं कर रहा है, तो एक थोड़ा सा ये साउंड क्रिएट कर रहा है। आई थिंक ओपन वालों को इस पर ध्यान देना चाहिए, तो सीट का मूवमेंट नहीं होना चाहिए। और ये जो स्क्वीकिंग साउंड आ रहा है, विच इज़ दे शुड रेक्टिफाई। और लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माई चैनल। माई चैनल नेम इज़ एथर। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। थैंक यू।